بہٕ کَرٕ ٲخرَس پٮ۪ٹھ گُزٲرِش جِناب حجت الاسلام والمسلمین صدرِ کانفرنس مولانا الحاج شیخ غلام رسول نوری صٲبَس، تِم اَنَن تشریف اور صدارتی خطبہٕ کَرَن پیش، یِہُنٛد استقبال کَرو أسۍ اَکے نعرے صلواتہٕ سۭتۍ۔ صلوات سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی ھدانا لھذا وما کنا لنھتدی لولا ان ھدانا اللہ لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاۃ والسلام علی النبی الامی المکی الہاشمی القرشی المدنی السید البہی وسراج المضی نقطۃ دائرۃ الوجود صاحب المقام المحمود وصاحب الوقار وسکینہ المدفون بارض مدینہ العبد المؤید والمصطفی الامجد ورسول المصدد ابی القاسم محمد۔ الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين سيما على بقية الله في الأراضين، أما بعد، فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وفرقانه المتين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة او یاتی ربک او یاتی بعض آیات ربک یوم یاتی بعض آیات ربک لا ینفع نفسا ایمانها لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا قل انتظروا انا منتظرون۔ صلوات محمد صلی اول خلاق کائنات پروردگار عالم کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جس نے ہم سب کو توفیق عنایت فرمائی کہ آج اس دن 15 شعبان کو، چاہے شب عبارات کے دوسرے دن، امام زمانہ حضرت حجت اجل اللہ تعالیٰ فرج شریف کے نام پر ہم جمع ہوئے ہیں۔ یہ آپ کے لیے بہرحال قابل تبریک بھی ہے، قابل تہنیت بھی ہے۔ یہاں بہرحال ہمارے سامنے کچھ ایسے برادران ہیں جو کشمیری سمجھتے نہیں ہیں، لہذا میں آپ کو زحمت دوں گا، میں جو بولوں گا وہ اردو میں بولوں گا۔ تو اللہ کے کائنات پروردگار عالم قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے اسی سلسلے میں جس کا آپ کو انتظار ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ ہی کو انتظار نہیں، بلکہ دنیا کا کوئی بھی فرد لے لیجئے، کوئی بھی انسان لے لیجئے، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، بہرحال اس کو انتظار ہے۔ یہ الگ موضوع ہے کہ ہندوؤں کی کتابوں میں کیا لکھا ہے، عیسائیوں کی کتابوں میں کیا لکھا ہے، بہرحال ہر انسان اس دن کا انتظار کرتا ہے جس دن اس کی یہ تمنا ہے کہ اس کائنات میں عدل و انصاف کا پرچم بلند ہو جائے۔ آپ دیکھیے کہ ہر انسان انتظار کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے۔ ارے اگر آپ بے ایمان کو بے ایمان کہہ دیجئے، وہ لڑنے لگے گا، جھگڑنے کا لگے گا۔ اگر آپ دھوکے باز کو دھوکے باز کہیے، وہ لڑنے آتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے وہ بھی انتظار کرنا ہے کہ بے ایمانی ختم ہونی چاہیے۔ دھوکے باز بھی انتظار کرتا ہے کہ دھوکے بازی ختم ہونی چاہیے۔
ये इंसान की फितरत है। मगर उस दिन के लिए जिस दिन अदल इंसाफ का परचम बुलंद होगा और खल्लाक कायनात परवरदिगार आलम का वो मकसद जिसके लिए उसने इस पूरी कायनात को सजाया है वो पूरा होने के लिए हमारी जिम्मेदारी क्या है और वही इंतजार है। चनाचे खल्लाक कायनात इरशाद फरमाता है, क्या तुम लोग इंतजार करते हो, क्या या ये लोग इंतजार करते हैं कि मलाइका आ जाएं आपकी इस्लाह के लिए, कौम की इस्लाह के लिए, मुआशरे की इस्लाह के लिए, समाज की इस्लाह के लिए, क्या मलाइका आ जाएं? अव यातिया रब्बु, या तेरा रब आ जाए। न तो मलाइका आ सकते हैं न तो रब आ सकता है। अव यातिया बाज़ु आयाति रब्बिक, या तेरे रब की एक आयत आएगी। इंतजार है तो मलाइका तो नहीं आ सकते हैं, रब तो नहीं आ सकता है, मगर अब कुरान कहता है यौम याति बाज़ु आयात रब्बिक, उस दिन को याद करो जिस दिन अल्लाह की आयत आएगी। मगर जब अल्लाह की आयत आएगी, अगर उस वक्त कोई ईमान लाएगा उसका ईमान फायदेमंद नहीं होगा, या अगर उस वक्त कोई नेकी करेगा वो नेकी उसके कोई फायदा नहीं पहुंचाएगी अगर पहले ईमान नहीं ला चुका है। तो इस आयत से क्या मुराद है, बहरहाल हमें मुफस्सरीन के अकवाल पर बहस नहीं करना है, इतना तो जरूर कहना है कि कुरान की कोई आयत आने वाली नहीं है। इसलिए कि जैसे आपने अभी सुना अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम वअतममतु अलैकुम नियमती, कुरान मुकम्मल है, किताब इलाही मुकम्मल है, कोई आयत आने वाली नहीं कि आप इंतजार करेंगे कुरान की आयत आएगी, कुरान की आयत आएगी। मगर कुरान मजीद ने आयत सिर्फ उस आयत को नहीं कहा है जो कुरान मजीद में अल्फाज की सूरत में है, बल्कि कुरान मजीद के अलावा परवरदगार आलम ने शख्सियत को भी आयत कहा है। चनाचे हज़रत मरियम को आयत कहा गया है, हज़रत ईसा को आयत कहा गया है, असहाब कहफ को आयत कहा गया है, इन्हें कोई ज़ात है जिसको आयत कहा जाता है। तो बहरहाल हमें इंतजार है, वो आयत उसका सबको इंतजार है। जैसे मैंने अभी अर्ज किया, मैंने अर्ज किया कि हर एक को इंतजार है जिसे भी आपने सुना, इसलिए कि नबुवत के बाद कोई नबी आने वाला नहीं है, कोई नबी आने वाला नहीं है, कोई पैगंबर नहीं आएगा, ये हमारा अकीदा है, हमारा यकीन है, हमारा इत्मीनान है। लेकिन अज़ीज़ाने गिरामी ये आयत आएगी तो काहे के लिए, क्या जिम्मेदारी है इस आयत की? बहरहाल कुरान मजीद की आयतें बाज आयतों की तफसीर करती हैं। अभी जैसे आपने हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन बरादरी मोहतरम है कि मुसज्जाद साहब से वो आयत सुनी जिसमें कुरान मजीद वादा कर रहा है वअदल्लाहु लज़ीना आमनू मिनकुम वअमिलुस्सालिहात, यह अल्लाह का वादा है लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्ज, उनको खिलाफत अता करेगा इस जमीन में, कमस्तखलफल लज़ीना मिन कबलिहिम, जैसे इससे पहले उन लोगों को जो गुजर चुके उनको खिलाफत अता की। क्या करेगा जब उनको खिलाफत अता की जाएगी? इरशाद होता है उनके लिए उसी दीन को गालिब करेगा जिस दीन के लिए उस वक्त ऐलान हुआ अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नियमती व रज़ितु लकुम अल इस्लाम। यानी पहला वादा ये है पूरी कायनात पर दीन इस्लाम गालिब आएगा, ये पहला वादा है। दूसरा वादा क्या है? وَلْيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِ أَمَنًا, खौफ के बाद पूरे आलम में अमन ही अमन होगा, और उसके बाद हालत क्या होगी? يَعْبُدُونَنِي وَلَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا, इस कायनात में सिर्फ एक खुदा की इबादत होगी, कोई शरीक उसका नहीं करार दिया जाएगा, कोई मुशरिक नहीं होगा। यकीनन बहरहाल मुफस्सिरीन कहते हैं कि इस आयत का मकसद जमाने पैगंबर में हुआ पूरा, लेकिन अभी तहकुक नहीं हुआ, इसलिए हम देखते हैं सरकारी खत्मे मर्तबत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में दीन मुकम्मल हुआ। अब दीन आने वाला नहीं, तवज्जो फरमाइएगा, दीन आने वाला नहीं है। मगर क्या क्या वो दिन आया जिस दिन सिर्फ एक खुदा की इबादत हुई हो और कोई मुशरिक न रहा हो इस जमीन में?
क्या आज तक वो दिन आया जिस दिन सिर्फ अमन ही अमन रहा हो, कोई खौफ न रहा हो? क्या वो कोई दिन आया आज तक पूरी तारीख में देखिए क्या दिन आया दिन कि जिस दिन दीन इस्लाम का ही गलबा रहा हो और कोई दीन यहाँ न रहा हो? बस इसीलिए अल्लाह आराज दे रहा है, तुम भी इंतजार कर रहे हो, मैं भी इंतजार कर रहा हूँ। अल्लाह काहे का इंतजार है? अल्लाह को काहे का इंतजार है? अल्लाह काहे का इंतजार करता है? उसने आवाज दी, मैंने इस कायनात को इसलिए बनाया था सिर्फ मेरी इबादत हो, किसी को मेरा शरीक करार न दिया जा सके, लिहाजा मैं भी उसी दिन का इंतजार कर रहा हूं। लिहाजा अजीजाने गिरामी, वो कौन है, वो कौन जात मुकद्दस है? बहरहाल कोई महदी कहता है, कोई हादी कहता है, जो आने वाला है इस कायनात को अदल इंसाफ से भर देगा। लेकिन हमारी जिम्मेदारी क्या है, हमारी जिम्मेदारी क्या है? कुरान मजीद आवाज दे रहा है, अगर उस दिन तुम ईमान लाओगे कोई फायदा नहीं पहुंचाएगा, अगर उस तुम ये काम करोगे कोई फायदा नहीं पहुंचाएगा। लेकिन हमारा काम क्या है? बस अजीजान इकराम, एक जुमला, ये अकली भी है, ये तफसीरी भी है, ये हदीस में है। देखिए हम इंतजार कर रहे हैं, किसका इंतजार कर रहे हैं? बहरहाल इमाम महदी अज्जलल्लाहु ताला फर्ज शरीफ का इंतजार कर रहे हैं। उनका क्या काम होगा? उनका यही काम होगा, यमलुल अर्ज़ क़िस्तम अदला बादमा मुल्यत ज़ुल्मन व जौरा, वो इस कायनात को अदल इंसाफ से भर देंगे। तो इसका मतलब यह है कि जो वो क़याम करेंगे वो ज़ुल्म के खिलाफ होगा। जब जुल्म के खिलाफ कयाम होगा, अब बताइए चाहे छोटा जालिम हो, चाहे बड़ा जालिम हो, चाहे कोई भी जालिम हो, तो क्या उसकी तलवार से बच सकेगा? लिहाजा पहला काम यह है कि हमें इंतजार अगर करना है उसी तरह जिस तरह हम किसी मेहमान का इंतजार करते हैं, तो अपने घर को सजाते हैं कि अब मेहमान आवेंगे, अब उनको अपने घर में रखेंगे, उनके लिए हम पर्दे बिछाते हैं, उनके लिए हम तैयारी करते हैं, हर वक्त तैयार रहते हैं, पता नहीं इस जहाज से आएगा, इस गाड़ी से आएगा। बस अजीजाने गिरामी, इसी तरह हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी वही है जिसके लिए सरवर कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहरीक चलाई और जनाब अली ने फरमाया कूना लिज़ालिम खस्मा वलिल मज़लूम औना, तुम्हारी ये जिम्मेदारी है जालिम का दुश्मन बनो। दुश्मन इसका मतलब नहीं, तवज्जो बनो, ये भी जिम्मेदारी है। बल्कि एक जगह सरकारी खत में मर्तबते फरमाया है, पैगंबर ने फरमाया उनसुर अखाक, अपने भाई की मदद करो, जालिमन औ मजलूमा, चाहे वो तुम्हारा भाई जालिम हो उसकी भी मदद करो, चाहे तुम्हारा भाई मजलूम है उसकी भी मदद करो। जालिम की मदद करो, मजलूम की मदद करो। लोगों ने अर्ज किया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो सही है कि हम मजलूम की मदद तो कर सकते हैं, मजलूम को बचाएंगे जुल्म के पंजे से, लेकिन जालिम की मदद कैसे करेंगे? कहा अगर तुम्हारा भाई जालिम है उसको जुल्म करने से रोको, उसके हाथ को पकड़ो, जालिम का हाथ रोको, जालिम की तबलीग करो और मजलूम का आउन बन जाओ, मददगार बन जाओ। यहां पर पैगंबर या अली ने नहीं फरमाया मुसलमान का मददगार बन जाओ, ये नहीं कहा मुसलमान का मददगार बन जाओ, ये नहीं कहा मुसलमान की मदद करो, नहीं, किसकी? मजलूम की मदद करो। मजलूम चाहे कोई भी हो, किसी भी मिल्लत से ताल्लुक रखता हो, चाहे वो ईसाई हो, चाहे यहूद हो, चाहे यहूदी हो, चाहे हिंदू हो, आपकी आवाज मजलूम के लिए बुलंद होनी चाहिए और आपकी आवाज जालिम के खिलाफ। और अगर जालिम के खिलाफ हमारी आवाज ना उठेगी हम खामोश रहे, इसीलिए कहा जाता है जब मुजरिम जुल्म करता है तो वो सिर्फ दो हाथ से जुल्म नहीं करता, मुजरिम दो हाथ से जुल्म नहीं करता बल्कि जितने लोग वहां मौजूद हैं उनको गिन लीजिए, उनके हाथों को गिन लीजिए। अगर सब आदमी मौजूद हैं तो जालिम सिर्फ दो हाथ से जुल्म नहीं करता है, 200 हाथों से जुल्म करता है। क्यों? इसलिए 200 हाथ खामोश रहते हैं। अगर ये नहीं उठे, अगर ये 200 हाथ क्या, अगर ये 10 ही हाथ उठ जाते उन दो हाथों को रोकते जुल्म हो जाता, हो जाता जुल्म? लहजा अजीजान ग्रामी, मगर ये खामोश रहने वाला
ये जब जुल्म देख के खामोश रहते हैं नतीजा ही क्या निकलता है? क्या ये बच जाएगा? क्या ये जालिम नहीं? सूरह शम्स पढ़िए जिसमें 11 कस्में खा के अल्लाह कहता है वशम्स वदुहाहा वलकमर इजा तलाहा वन्ना वन्नार इजा जल्लाहा, पूरा आखिर में पैगंबर फरमाते हैं क्या कहते हैं, ना कतल्लाहु सुफियाहा फअकज्जबूहु फअकरूहा। जब कौम सालेह ने, हजरत सालेह की कौम ने जब हजरत सालेह से कहा हम ईमान नहीं लाएंगे तब तक तुम इस पहाड़ से ऊंटनी को नहीं निकालोगे, चनाचे मौजजा दिखाया, पहाड़ से ऊंटनी निकल आई, ऊंट का बच्चा साथ था ऊंटनी का बच्चा। तो एक जालिम निकला, एक शकी निकला जिसने उस ऊंट के बच्चे को कत्ल किया। सबने कत्ल किया नहीं, एक ने कत्ल किया, एक ने मार डाला, मगर कुरान क्या कहता है फअकरूहा, एक ने कत्ल नहीं किया, उन सब ने कत्ल किया, उन सब ने कत्ल किया। अरे एक ने, वो तो एक ही था, कुरान कहता है नहीं वो कत्ल कर रहा था, सब देख रहे थे, सब खामोश थे। लिहाजा अगर हमें इन्कलाबे महदी की तैयारी करना है तो सबसे पहला काम यह है कि हमें जुल्म का मुकाबला करना है। अब जुल्म सिर्फ यही नहीं कि किसी को चपत मारे, नहीं, जुल्म के बहरहाल तफसीली बहस है, जुल्म जुल्म सिर्फ यह नहीं होता किसी किसी को मार डाले, किसी को कत्ल कर डाले, इतना ही जुल्म नहीं है, या किसी का घर ढाए, इतना ही जुल्म नहीं, तो बड़ा बड़ा जुल्म है। जुल्म कहते हैं किसी चीज को ऐसी जगह पर रखना जो उसके लिए मुनासिब ना हो। अमामे का सर पर रखना यह अदल है, और अलियाज़ु बिल्लाह अगर किसी ने पैर में लगा दिया क्या है, और जो जुराब हमारे पैरों में है ये तो अदल है, अगर सर पर रखेंगे ये जुल्म है। अब अपनी जिंदगी में देखिए, फर्जी जुल्म का आपने घरों में देखिए, हम कितने जालिम हैं। लेकिन अगर हमें इनकलाब की तैयारी करना है, हमें इनकलाब की तैयारी करना है, बहरहाल हमें इसमें कोई शक नहीं जुल्म का मुकाबला करना होगा। मगर अजीज जाने ग्रामी, इसमें कोई शक नहीं है कि सरकारी खत्मी मर्तबत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दीन को लेके आए और उसके बाद हमको ये बशारत दी कि बज़ाहिर मैं इस दुनिया से जा रहा हूँ मगर तुम्हारी जिम्मेदारी क्या है, देखिए जो इमामत के मनसब पर फाइज होता है, जो इमामत की जिम्मेदारियाँ होती है, जनाब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे बाद 12 खलीफा होंगे। ये नबूवत के खलीफा नहीं है, ये नबूवत के जानशीन, इसलिए कि नबूवत खत्म हो चुकी है। नहीं, जो मनसब इमामत है हमारे पैगंबर के पास, जो सबसे बड़ा मनसब है, भारत पर ज्यादा बहस में नहीं करना चाहता हूँ, उलमाए अहले सुन्नत ने उनके बारे में बहुत बहुत किताबें लिखी हैं, बल्कि ईसाइयों ने इस पर तहकीक की है कि इसना अशर के तहत एक ईसाई ने वो तमाम हदीसें जमा की हैं, जैसे कि अभी जनाब खुर्शीद कानून का साहब ने फरमाया सिहाई सित्ता में, गैर सिहाई सित्ता में ऐसी बातें मौजूद हैं कि 12 खलीफा होंगे, 12 जानशीन होंगे सरकार के, वो बहरहाल उनकी जिंदगी का जैसे गिना भी बना, उनका नाम भी लिया कानून का साहब ने, बहरहाल ये तो एक हकीकत है, इसमें कोई इनकार नहीं है। मगर बहरहाल जनाब अल्लामा इकबाल अलैहिर्रहमा और असदुल्लाह जंजानी, ये आयतुल्ला थे, ईरान से आए थे, जब ईरान से आयतुल्लाह जंजानी आए, राजा महमूद आबाद राजू की हुकूमत थी, राजा महमूद आबाद के घर में मेहमान थे, तो अल्लामा इकबाल से मुलाकात हुई। इस्मत अंबिया पर बहुत बहस हो गई, आकर अल्लामा इकबाल उस पर मुतमइन हो गए, फिर छिड़ गई इमामत की बहस। जब इमामत की बहस छिड़ गई तो अल्लामा इकबाल ने इसी को छेड़ा कि गैबत क्या है, कहाँ है। मैंने बहुत सी बातें करते करते अल्लामा जंजानी ने फरमाया कि 11 तो है ना, इससे पहले वो तो मौजूद रहे, कहाँ ता शुमा याजदर कबूल जुकुनीत मन दवाज दुहरा नमी खा हम, मैंने आप 11 तो को मान लीजिए, हम आपको नहीं कहेंगे 12वां मान लेना, इसलिए जब आप 11 मानेंगे ना 12वें को खुद ब खुद मानेंगे।
इसलिए जिस कानून के तहत उन 11 को आप मानेंगे उसी कानून के तहत आपको 12वें को मानना होगा। मगर बाहर तवज्जो फरमाइएगा, ज्यादा आपको सहमत नहीं देना है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ से बहुत सी बातें आ गई आपकी खिदमत में, लेकिन हमने यही कहा कि हमारी जिम्मेदारी क्या है, और इसमें जनाब रजवी साहब ने बहरहाल हम पर ज्यादा जिम्मेदार है, खाली उलमा ही पर जिम्मेदारी है, इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई शक नहीं, मगर कौम भी तो वफादार होनी चाहिए। वरना मौला कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम अब जब आगे जब उसके बाद फरमाया, हाँ क्या अज़ीज़ाने किरामी, देखिए इस्लाम का मजहब, देखिए इस्लाम का दीन, देखिए दीन इस्लाम क्या है। इसलिए मैं अभी अर्ज किया, तहरीक जो होती है ये सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, नहीं मजलूम, मजलूम को बचाए। इसीलिए माह मुबारक रमजान आने वाला है ना, तो हम दुआ पढ़ते हैं ना माह मुबारक रमजान में, हर नमाज के बाद दुआ पढ़ते हैं ना, अल्लाहुम्मा अदखिल अला अहलिल कुबूर, अल्लाहुम्मा अग्नि कुल फकीर। हम ये नहीं कहते हैं मुसलमान फकीरों को, हम नहीं कहते हैं शिया फकीरों को, हम कहते हैं जो भी फकीर है, अल्लाहुम्मा शफी कुल मरीज। हम नहीं कहते हैं शिया मरीजों को, हम नहीं कहते हैं मुसलमान मरीजों को, हम कहते हैं अल्लाह शफा दे किसको, हर मरीज को, चाहे किसी मजहब से ताल्लुक रखता हो, किसी भी दीन से ताल्लुक रखता हो, बहरहाल ये अलग मसला है। तो मैं ये अर्ज कर रहा था, मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि भला कि नहीं, मुझे अभी अभी खबर मिली एक जिम्मी औरत को, इन्हें काफिर जिम्मी है, इन्हें वो मुसलमान नहीं थी, किसी ने उसके गोशवारे छीन लिए थे, किसी ने उसके कंगन छीन लिए थे। अली ने फरमाया बस इतना काफी है कि सीना पीप और खून से भर जाए, इंसान को मर जाना चाहिए कि अगर वो सुने ऐसा, अल्लाह अकबर। मगर उसके बाद मौला अलैहिस्सलाम आज हमको मुसलमानों का आवाज दे रहे हैं, चाहे शिया हो चाहे सुन्नी हो हनफी हो, मारा हम तो मेरे में इस भाई से पहले भी अर्ज कर चुका हूं, ये शिया सुन्नी हनफी हम्बली बहरहाल ये तो एक नजरियाती मसला है, उसूल में कहीं अख्तलाफ है, कहीं अख्तलाफ है उसूल में, जरा आप देख लीजिए इस वक्त ईसाई और यहूदी इनके दरमियान कितना बड़ा इख्तलाफ है, कितना बड़ा आप समझ सकते हैं, इतना बड़ा इख्तलाफ है, तवज्जो सुनिएगा, इतना बड़ा इख्तलाफ है कि यहूदी कहते हैं ईसा आया कहां से, बाप ही नहीं है, हम तो वो लफ्ज नहीं कह सकते, हम तो कुरान के पाबंद हैं ना, हमें जो कुरान कहेगा हम तो वही कहेंगे ना, लेकिन यहूदी ऐसी गुस्ताखी करते हैं हज़रत मरियम के बारे में, हम तो उनको ताहिरा समझते हैं, मासूमा समझते हैं, इतने इतना बड़ा इख्तलाफ है कि ईसाइयों से कहते हैं आपका ईसा कहां से आ गया, शक करते हैं हज़रत मरियम की तहारत पर, क्या मुसलमानों में इतना बड़ा कोई इख्तलाफ है, है? है? लेकिन वो मिल गए, मिल गए मुसलमानों को, ये आज की बात नहीं, मुसलमानों के खिलाफ मिल गए, इसीलिए उसी वक्त यहूदी आया, यही इसराइल जो आज जरा हमको बेदार होना है, यही इसराइल यहूदी आया अली के अली अलैहिस्सलाम के पास, फरमाया अभी आपने मां दफन तुम नबीयुकुम हक तक तलफ तुम, अभी तुम लोगों ने नबी को दफन नहीं किया था, तुम लोगों ने इख्तलाफ किया, ये अली अलैहिस्सलाम से आता उसने आवाज दी उस यहूदी ने, आओ कि अभी तुमने नबी को दफन भी नहीं किया था तुमने, यानी भाई अख्तलाफ में बीच बने आया, मगर अल्लाह अकबर अली के मानने वालों, देखो अली अलैहिस्सलाम क्या जवाब फरमाते हैं, फरमाते हैं सुनो, वो जब तुम दरियाए नील से निकले अभी तुम्हारे पैर गीले नहीं हुए थे, तुमने भी अख्तलाफ किया, मगर फर्क है सुनो, हमने नबी के बारे में अख्तलाफ नहीं किया, हमने नबी के बाद कौन चलाएगा हुकूमत उसके बारे में हमें इख्तलाफ हुआ, नबी के बारे में इख्तलाफ नहीं, मा जफत अर्जुलुकुम अभी तुम्हारे पैर सूखे भी नहीं थे, तुमने अपने नबी से कहा हमारे लिए दूसरा खुदा बना दो, तो यहूदी तवहीद के बारे में यही तवहीद, भाई मैं इसीलिए अर्ज करता, अली फरमाते हैं अल्लाह अकबर, अब क्या दर्द है अली को, किस चीज ने मारा अली को, तमाम मुसलमान जरा समझे, फरमाए इज्तिमाउहुम अला बातिलहिम वत्तफर्रुकुकुम अन हक्कुम,
है, मैं मर गया, मेरे सीन में पीप पड़ गई। क्यों? इसलिए ये दुश्मनान इस्लाम, इनके दरमियान कितना इख्तलाफ है, मगर तुम्हारे मुकाबले पर ये एक हो गए। इज्तिमा वहा उलाई कौम, ये मिल गए, ये एक हो गए। न यहूदी यहूदी है, न ईसाई, न हनूद हनूद है, हिंदू हिंदू नहीं है, अलग अलग नहीं है मुसलमानों के मुकाबले में। मगर ए मुसलमान हो, तुम्हें क्या हो गया? तुम हक पर होते हो, कुरान हक है, नबी हक है, अल्लाह हक है। अरे जरा सी बात पर, जरा सी बात पर आपको आपस में इख्तलाफ है। लिहाजा अजीजो, इन इख्तलाफात का इलाज क्या है? बस मुख्तसर अर्ज कर रहा हूँ, आपको जहमत अब तमाम कर रहा हूँ। एक सलावत भेजिए पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक और बुलंद आवाज सलावत भेजिए, जाने गिरा में। बस ये कॉन्फ्रेंस जरूरी है, क्यों जरूरी है, ये जिक्र महदी क्यों जरूरी है? तो मैं जो जुमले अर्ज करना चाहता हूँ और आपकी जहमत तमाम, तो आपकी जिम्मेदारी यही है कि इख्तलाफ का तुमने किया। मैंने इससे पहले भी बहुत बार कहा, ये शिया सुनी इख्तलाफ को हवा देने वाले इमाम खुमैनी फरमाते हैं, ना वो शिया है ना वो सुनी है, उल्टा शिया है ना सुनी है। फरमान जो शिया और सुनी के दरमियान इख्तलाफ को हवा दे, मैंने इससे पहले भी अर्ज किया है और बहरहाल इस वक्त दोहराऊंगा ताकि जरा हम सब मुतवज्जह हो जाएं। कम से कम सीरत सहाबा पर तो हमको अमल करना चाहिए। सीरत सहाबा आज देखते हैं ना, देखिए कितने कितने मसाइल उठते हैं, कभी ट्रिपल तलाक है, कभी कुछ है, कभी कुछ है, कभी कुछ है। ये किस चीज का नतीजा, काहे का उठता है, किस बात का उठता है, ये काहे के लिए, ये क्यों दखल देते हैं हमारे फिक्र में? मसलन यकीनन हमें फकी इख्तलाफ है, किसी फक में तीन तलाक यूं है, किसी फक में तीन तलाक यूं है, मगर क्या हम बर्दाश्त करेंगे कोई गैर हमारे फक में दाखिल दे दे? क्या ये सुप्रीम कोर्ट यकीन है सिर्फ हमारा जो इख्तलाफ है उसमें? मैंने इससे पहले भी कहा, लिहाजा मुसलमानों हमें जिम्मेदारी हम किससे एक हो जाए। बस उसी तरह जिस तरह हजरत मूसा अला नबीना वाले सलाम ने कायनात को हयात देने के लिए जब दरियाए नील में उतर गए, अब मूसा आगे आगे दूसरी तरफ निकल गए, फिरौन ने समझा शायद हमारे लिए भी जगह बनी हुई है, फिरौन भी उतरा अपनी लश्कर, अपना लश्कर लेके। अब जैसे ही उतर गया दरियाए नील में, दरियाए नील की मौजें आपस में गले मिल गई, जब गले मिल गई फिरौन ने वक्त को गर्क कर दिया, डुबो दिया। बस मेरी ये गुजारिश है, मेरी जिंदगी का वाकई मकसद इस पर काम भी हो रहा है कि हम शिया सुन्नी सब इस तरह गले मिल जाएं कि फिरौन वक्त ये साम्राज्य, चाहे अमरीकाई साम्राज्य, चाहे हनू साम्राज्य हो, उसी तरह डूब जाए जिस तरह फिरौन वक्त डूब चुका था। मगर उसके लिए क्या जरूरी है? उसके लिए हमें जरूरी है बस इसका हमें तारीफ हो, वो हम नहीं कहते हैं, ये कहते हैं अल्लामा इकबाल अलैहि रहमत। मगर बातें बहुत से अर्ज कर दी थी लेकिन बार ज्यादा नहीं अर्ज करूंगा, आपकी जहमत तमाम करूंगा। फरमाते हैं कि अब आप पहचानिए आप जिंदा हैं कि नहीं, आपके अंदर हयात है कि नहीं। बस हयात है आपके अंदर, कैसे पता चलेगा? बेहतरीन लिबास, बेहतरीन कुर्सी, बेहतरीन मंजिल नहीं, कौमों की हयात उनके तखय्युल पर है मौजूद। यानी अगर आपको देखना है कि हमारी कौम जिंदा है कि नहीं, उसकी फिक्र देखिए जिंदा है कि नहीं। अगर आपको देखना है जवान जिंदा है कि नहीं, उसकी फिक्र को देखिए जिंदा है कि नहीं। अगर हमारी सिर्फ फिक्र इतनी है कि मेरा घर हो, मेरे घर में इतनी आमदनी हो, मेरा लिबास हो, मौला अली फरमाते हैं इंसान और हैवान में इतना ही फर्क है, हैवान अपने को देखता है, इंसान दूसरे का ख्याल रखता है। ऐसा अगर हमें देख रहा है कि हम जिंदा हैं कि नहीं, बस आखिरी जुमला आपकी खिदमत में, तो उसके बाद अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कौमों की हयात उनके तखय्युल पर है मौकूफ। ये शौक सिखाता है अदब मुर्गे चमन को, आपको उस चमन का मुर्ग बनना है, आपका परिंदा बनना है, आपको मिटाना सब खुशबू है। उसके बाद फरमाते हैं सुनिए, मजजूब फरंगी ने बंदाज फरंगी, मजजूब फरंगी ने एक अंग्रेज ने बंदाज फरंगी महदी के तखय्युल से जिंदा किया वतन को।
علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ یہ مجذوب فرنگی کون ہے؟ یہ نتشے ہے. نتشے نے جب جرمنی میں اپنی قوم کو دیکھا کہ فکر کا زوال آ رہا ہے کہ یہ مر رہے ہیں، یہ گر رہے ہیں اور بہت نیچے آ رہے ہیں فکر کے اعتبار سے، تو نتشے ان کے سامنے آیا، اپنے قوم کے سامنے کہا، ارے تم کیوں مر رہے ہو؟ تمہیں نہیں معلوم جو آخر میں آنے والا ہے، اس کائنات کو عدد مصاب سے بھرنے والا ہے، جو پوری کائنات پر حکومت قائم کرے گا، وہ ہم ہی میں سے ہوگا. یعنی نقلی مہدی بنا کے قوم کو حیات عطا کی. علامہ اقبال فرماتے ہیں نقلی مہدی، تو نقلی مہدی بنا کے اس نے اپنے قوم کو زندہ کیا. اب بتائیے مسلمانوں کے پاس تو اصلی مہدی ہے، اصلی مہدی ہے نا، تو جہاں اصلی مہدی ہے لہٰذا کسی نے اسی طرح پیغمبر حسین نے ارشادت بھی فرمایا، الحمدللہ ہمیں کوئی پریشانی نہیں، مگر بہرحال سنی بھائیوں سے گزارش ہے کہ وہ بھی بہرحال اجتہاد کا بہرحال ان کا بھی کوئی رہبر ایسا ہو کہ جیسے کہ مثلا ہم نے دیکھیے حضرت آیت اللہ خامنہ ہی فرماتے ہیں کہ سنی تمہارے بھائی ہیں، بالکل اس میں کوئی شک، مگر حضرت آیت اللہ سیستانی صدرا اوپر ہی فرماتے ہیں، وہ فرماتے ہیں سنی کو اپنا بھائی نہ کہو بلکہ سنی کو اپنی جان کہو. سنی ہماری جان ہے، جیسی روح ہے جیسا ہمارا نفس ہے. لہذا اس وقت اس زمانے میں یقیناً بہرحال جو ذمہ داری آپ ہم پر ڈالیں گے ہم انشاءاللہ، مگر میں یہ جملہ کہنے والا محبت عرض کر رہا ہوں، آخری جملہ، آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ تو مولا کائنات نے جب یہ خطبہ دیا جس میں یہ کہا کہ بس مرنے کے لیے کافی ہے، یہ دشمنان اسلام میں متفق ہو گئے ہیں باطل پر، مگر جیسے آج آپ دنیا میں دیکھ رہے ہیں امریکہ، یہ برطانیہ، یہ یوبک اور یہ آپس میں اختلاف ہے، لیکن ایک ایران کے مقابلے میں سب جمع ہو. کیوں ایران کو کیوں مار رہے ہیں؟ کیا ایران کا خطا ہے؟ ایران کی خطا کیا ہے؟ یہی تو یہ حماس یہ مظلوم کی حمایت کرتے ہیں. بہت سے لوگ یہ بھی کبھی کبھی کہتے ہیں کیا ہے وہاں بھی مداخلت یہاں بھی مداخلت. نہیں، پیغمبر نے فرمایا من اصبح ولم يهتم بامور المسلمين فليس بمسلم. اگر صبح کو آپ اٹھے اور آپ کو یہ خیال نہ رہا کہاں پر کیا مسلمانوں پر گزر رہی، تب آپ مسلمان کیسے ہیں؟ مسلمان کی مدد کیجئے. تو علی نے فرمایا، بس آخری جملہ، فرمایا کیا کروں، آپ تو مجھے کہتے ہیں کہ مجھے جنگ کرنے نہیں آتا، لا رایا لمن لا یطاع، وہ کیا پرام دے جس کی اطاعت نہ کی جائے. وہ کیا ہے پروگرام؟ نہیں پروگرام اگر دیا جائے گا اس میں اطاعت ہونی چاہیے. اور اس میں آپ جیسے دیکھتے ہیں الحمدللہ ایران میں اللہ اکبر، یا حضرت آیت اللہ خامنہ کا ایک حکم اللہ اکبر، ایک حکم ایک امر ہوتا ہے تو اس کی صحیح اطاعت ہو جاتی ہے. ہمیں امید ہے انشاءاللہ. بہرحال اپنی ذمہ داری آپ بھی محسوس کیجئے، ہم بھی ذمہ داریاں محسوس کریں گے. اب بہرحال جو آپ نے ہمارے کندھوں پر ذمہ داری ڈالی ہے تو بہرحال اس کے لیے ہم سوچیں گے، انشاءاللہ بتائیں گے آپ کو پروگرام کیا ہے. اللہ کے کائنات کی بارگاہ میں یہ دعا ہے کہ اس دن کا انتظار جس کا ہم کر رہے ہیں، جس دن یہ آئینات عدل و انصاف سے بھر دی جائے، تو ہمیں اس کا سپاہی بنا دے. اور ہے بھی یہ، ہم اپنی زیارت میں امام حسن کے ذکر میں ہم کہتے ہیں آئیں طلب کمال امام منصور، مولا حسین اللہ مجھے وہ سپاہی بنائے، کربلا کا سپاہی، امام زمانہ کا سپاہی بنا دے، تاکہ ہم مظلوم کی مدد کر سکیں اور ظالموں کے پنجے کو روک سکیں. یہ ہماری دعا ہے. انشاءاللہ خداوند عالم ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.